लोग पत्रकार एजुकेट के कॉलेज में उपस्थित हैं। ये राम लखन सिंह कॉलेज है, यहाँ पे हमारे साथ राजन तिवारी जो है जो पूर्व विधायक रहे हुए हैं। आज आप यहाँ देखने आए हुए हैं, क्या कहना चाहिएगा बेटिया के लिए? अरे मैं बेटिया को हमेशा अपने दिल में रखता हूँ कि आए थे एक जज का प्रोग्राम हो रहा है इस कॉलेज में फंक्शन में मंदिर में, उसी में आए थे। हम यहाँ के जो पार्षद पार्षद विजय यादव उन्हीं के जीतने के उपलक्ष्य में यहाँ पे कराया जा रहा है, उसमें सम्मिलित होने आए थे। अभी राजनीतिक के हालात अगर देखा जाए तो बड़ा उथल पुथल चल रहा है, क्या कहिएगा? रामचरितमानस एक बार दूसरे बार बयानबाजी हो रहा है, क्या कहिएगा? हमारे पास इसके मुखर होके बोले। देखिए मैं बता देता हूँ, रामचरितमानस हमारा एक पवित्र ग्रंथ है। इसके रचयिता हमारे तुलसीदास जी हैं, ये सब लोग जानते हैं। जो 15वीं सदी में उनका जन्म हुआ था। जो लोग आज बोल रहे हैं उस वक्त का उनकी उत्पत्ति भी नहीं हुई थी। और अपने पवित्र ग्रंथ के ऊपर कोई कमेंट करना, कोई भी करता हो, एक सनातन धर्म को मानने वाला व्यक्ति अगर उस पर कमेंट करता है तो खुद अपने ऊपर थूकने का काम कर रहा है। जो आसमान में थूकेगा खुद उसके ऊपर पड़ेगा। इसमें ज़्यादा इसमें मैं बोलना नहीं चाहता हूँ, समझदार गुजारा काफ़ी है। सनातन वंशियों को सनातन के खिलाफ बोलने का अधिकार नहीं है। सनातन धर्म के जो पुस्तक है उस पुस्तक के ऊपर भी किसी प्रकार का कमेंट करना अपने सनातन का अपमान करने के बराबर है। इसलिए मैं मांग करता हूँ कि बयान को वापस लेना चाहिए और पार्टी को भी कार्रवाई करनी चाहिए। पार्टी को भी कार्रवाई करनी चाहिए, बयान को वापस लेना चाहिए। लेकिन वो बयान वापस लेने के लिए तैयार है। अब वो बयान वापस नहीं ले उनके ऊपर है, लेकिन उनके भी माता पिता और वो स्वयं, मैं जानता हूँ, वो रामचरितमानस को मानते हैं, रामायण को मानते हैं, हमारे जो धार्मिक ग्रंथ है वो सबको मानते हैं, उनकी सनातन वंशी हैं। अगर वो किसी के बहकावे में यह बयान दे रहे हैं तो यह शर्मिंदगी की बात है और उनको अपने ऊपर एक बार विचार करना चाहिए। बाकी उनका अपना जो जैसा करेगा, जिसकी जैसी नीयत वैसे उसकी बरकत, भगवान उनको समय आने पर भगवान भी माफ नहीं करेगा। आपने हमारे चैनल को वक्त दिया, अपना बहुमूल्य समय दिया, इसके लिए आपको मैं आपके चैनल को बहुत धन्यवाद देता हूँ। बढ़िया अच्छा वर्क करें, अच्छा न्यूज़ दिखा। धन्यवाद। आप देख रहे हैं अपडेट लोग मत बिहार, मौजा के साथ।